امروز به مجلس معرفی شده دولت وفاق ملی است. آمریکا که در رأس این تهدید است. تهران میں ہوئی مڈ نائٹ میٹنگ، ایران کے راشٹرپتی نے پیش کیا یدھ پلان، 10 سال جنگ لڑنے کا بجٹ تیار، 15 لاکھ کروڑ سے یدھ کرے گا ایران، جنگ مہانے پر ہے، بندوقیں شستراگار سے نکل چکی ہیں، توپیں بارڈر پر تعینات کر دی گئی ہیں، بارود بچھایا جا چکا ہے، سپاہیوں نے گھر الوداع کی چٹھی لکھ دی ہے، مطلب ماحول کھول رہا ہے، ایران مانگ رہا ہے بدلہ۔ بدلہ اسرائیل سے، جس نے اس کے گھر میں گھس کر حماس چیف اسماعیل ہانیہ کے چھترے اڑا دیے، جس نے ایران کے پالے یمن کے ہوتھیوں کا جینا حرام کر دیا ہے، جس نے اس کے پوشت لبنان کے حزب اللہ کے خلاف بمباری کی ہے، اور بدلہ مارے گئے ان 40,000 فلسطینیوں کا جسے ایران برسوں سے رسد اور رقم دیتا رہا ہے۔ پوری تیاری ہے ایران کی، دن ہفتے مہینے اور سال نہیں، ایران 10 سال تک اسرائیل سے لڑنے کا پلان تیار کر چکا ہے۔ ایران کے نئے راشٹرپتی کو سنیے اور سمجھیے کہ جس فنڈنگ کی انہیں درکار ہے وہ اس کا کیا کرنے والے ہیں۔ برای رشد 8% به 200 میلیارد دلار مثلا سرمایه گذاری نیاز داریم، بعضی میگن 250 میلیارد دلار، ولی به هر حال سرمایه گذاری میخواد که اون رشد 8% ایجاد بشه۔ اینجا هستن برای اینکه مشکل مردم سننے میں کسی دیش کو رقم کی ضرورت بہت سامان ہے، لیکن اس کی ٹائمنگ سمجھئے جس سے کلیئر ہو رہا ہے کہ ایران اتنے پیسوں سے کیا کرنے والا ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے آپ کو اسرائیل اور ایران کی سینک طاقت کے سب سے اہم پہلو کو سمجھنا ہوگا۔ ورلڈ آف اسٹیٹسٹک کے آنکڑوں کے مطابق ایران کا رکشا بجٹ 9.95 ارب ڈالر یعنی قریب 83,000 کروڑ روپے کا ہے۔ اسرائیل کا رکشا کوچ کہے جانے والے آئرن ڈوم کی لاگت قریب 3 لاکھ کروڑ روپے ہے۔ اس حساب سے جتنا ایران کا رکشا بجٹ ہے اس سے 3 گنا سے زیادہ قیمت صرف اسرائیل کے آئرن ڈوم کی ہے۔ ایران کے ریولوشنری گارڈز کے 2 افسروں کی ہتیا کے بعد ایران نے 300 سے زیادہ ڈرونز اور میسائلیں اسرائیل پر داغی تھیں، لیکن ان میں سے 99% ہوا میں ہی تباہ ہو گئے کیونکہ آئرن ڈوم کی سرکشا دیوار کو توڑ نہیں پائے۔ لہٰذا ایران کے سامنے بڑی چنوتی ہے کہ یدھ چھڑا تو ایران اسرائیل کو کیسے توڑے گا۔ ظاہر ہے اس کے لیے پیسہ چاہیے، اور پیسہ ڈائریکٹ کسی سے ہتھیار کے لیے مانگا جائے تو کون دے گا؟ اس لیے ایران کے راشٹرپتی نے دوسرا راستہ اختیار کیا ہے۔ اگر ہمیں پولایی که هست رو بخوایم سرمایه گذاری کنیم، تازه 100 میلیارد میتونیم سرمایه، پس ما 100 میلیارد دلار به سرمایه گذاری خارجی نیاز داریم برای اینکه به اون 8% برسیم. این چیزیست که باید برمیگرده به ارتباطات ما با خارج و به ایرانیانی که در خارج هم، و اینکه چگونه میتونیم این تعامل رو با همسایگان و با کشورها داشته باشیم که اون اهدافی که به دنبالشیم محقق بشه. देश की इकोनॉमी चाहे जितनी मजबूत हो, युद्ध की सूरत में उसका असर सीधा अर्थव्यवस्था पर होता है। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक ईरान की जीडीपी 413.5 अरब डॉलर है, जबकि इसराइल की अर्थव्यवस्था 525 अरब डॉलर से कुछ ज्यादा है। इतने बड़े आर्थिक फर्क के साथ जंग में जाना ईरान के लिए भारी पड़ सकता है, इसलिए ईरान पैसा जुटा रहा है, इतना पैसा कि जंग जब छिड़े तो उसकी इकोनॉमी औंधे मुंह गिरे नहीं, उसे सैनिकों के साजो सामान खरीदने के लिए पैसों का कोई टोटा ना पड़े। अब सवाल है कि ईरान को पैसा देगा कौन, वो भी 1-2 लाख करोड़ नहीं बल्कि 15 लाख करोड़। क्या रूस करेगा ईरान को पैसों की मदद? क्या तुर्की से मिलेगा ईरान को पैसा? क्या चीन से आएगा ईरान को युद्ध लड़ने के लिए डॉलर? या उत्तर कोरिया करेगा पैसों की जगह हथियार से ईरान की मदद? इन सवालों का जवाब सिर्फ ईरान के सुप्रीम लीडर खामनेई के पास है, या ईरान के राष्ट्रपति के पास, जो ईरान से बाहर गए लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो देश में पैसा निवेश करें।
با ایرانیانی که خارج داریم، خیلی هاشون دلشون برای این مملکت میتپد. به هر دلیلی ما اونا رفتند و از ما ناراضی هم. ईरान इस वक्त कई मुश्किलों से जूझ रहा है। आर्थिक स्थिति बेहद खराब है। अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों की वजह से अर्थव्यवस्था पूरी तरह चरमरा गई है। तेल का निर्यात ईरान की अर्थव्यवस्था की जीवन रेखा है, लेकिन ट्रंप ने 2018 में ही ईरान के साथ हुई न्यूक्लियर डील से अमेरिका को बाहर कर लिया था। इस डील को तोड़ने के बाद ट्रंप ने ईरान पर कई नए तेल निर्यात और अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग जैसे प्रतिबंध लगाए थे। डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल के दौरान ईरान करीब 3 लाख बैरल तेल बेच रहा था, जो कि उसके आवश्यक वस्तुओं के आयात के लिए काफी कम था। जो बाइडेन के पद संभालने के बाद ईरान ने अपने तेल निर्यात में लगातार वृद्धि की। ईरान इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक अब ईरान प्रतिदिन 1.5 मिलियन बैरल तेल का निर्यात कर रहा है, जिससे सालाना करीब $30 बिलियन की कमाई करता है। प्रतिबंधों के बावजूद ईरान चोरी से अपना तेल बेचकर जरूरतें पूरी कर रहा है। इस काम में चीन उसका साथ दे रहा है। ईरान के कुल एक्सपोर्ट की 80% हिस्सेदारी चीन में जाती है। चीन ईरान से 15 लाख बैरल तेल हर दिन खरीद रहा है। ईरान के पास अच्छी क्वालिटी का तेल है, लेकिन बैन मुसीबत बना हुआ है। ऐसे में नए राष्ट्रपति की कोशिश है कि परमाणु बम बनाने के जिन आरोपों के चलते बैन लगा है, अमेरिका से उसमें ढील मिले, चीन और रूस जैसे देश इसमें उसका साथ दें। लेकिन ये कहां तक संभव है, ये एक बड़ा सवाल है। और इस बीच ईरान अरब वर्ल्ड में जिस लीडरशिप की चाहत रखता है, वो भी खतरे में पड़ गया है। कारण है इसराइल का ईरान के खिलाफ एक्शन, जिसमें इसराइल का साथी है अमेरिका। अमेरिका ईरान की ताकत से इसलिए भी परेशान है क्योंकि उसका दोस्त इसराइल खतरे में पड़ सकता है। इस बीच ईरान ने मिसाइल शक्ति को लेकर बड़ा दावा किया है। ईरान की मिसाइल शक्ति के बारे में दावा करने वाले ईरानी सैन्य कमांडर का नाम ब्रिगेडियर जनरल अब्बास अजीमी है, जो उत्तर पश्चिम ईरान में सेना वायु रक्षा बल के कमांडर हैं, जिनका कहना है कि सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलें यानी सैम की रेंज के मामले में ईरान शीर्ष 6 देशों में शामिल हो गया है। ईरान हाल के वर्षों में एयर डिफेंस को मजबूत बनाने के लिए जमकर पैसा लगा रहा है। इसके लिए ईरान ने दूसरे देशों में भी अपने एयर डिफेंस सिस्टम को तैनात करने की कोशिश की है। ईरान ने इराक, सीरिया, लेबनान और यमन सहित दूसरे समूहों और देशों को भी मिसाइल टेक्नोलॉजी निर्यात की है। ज्यादातर ईरान समर्थित मिलिशिया समूहों की एयर डिफेंस शक्ति सीमित है, लेकिन हाल के दिनों में वो तेजी से अपनी क्षमता बढ़ा रहे हैं। उदाहरण के लिए हिजबुल्ला ने पिछले 10 महीने में कई बड़े इजरायली ड्रोन को मार गिराया है। ईरान अपने एयर डिफेंस को नए रेडार और दूसरी क्षमताओं से लैस करना चाहता है। कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम सिर्फ मिसाइलों की रेंज से ही शक्तिशाली नहीं बनता है, बल्कि उसमें खतरों का पता लगाने, उसके बारे में जानकारी जुटाने और मिसाइलों का सही लक्ष्य पर हमला करने में सक्षम रेडार की बहुत बड़ी भूमिका होती है। और इन सबके लिए पैसा चाहिए। 1979 से पहले ईरान अमेरिकी हथियारों का इस्तेमाल करता था, क्योंकि ईरान के शाह अमेरिका के करीबी सहयोगी थे। उदाहरण के लिए ईरान पुराने अमेरिकी विमानों को उड़ाना आज भी जारी रखे हुए है। इससे ईरान की सेना को सोवियत और पश्चिमी दोनों तरह की तकनीक तक पहुंच बनाने में मदद मिली है, लेकिन इसराइल से मुकाबले के लिए ये तकनीक काफी नहीं है। ईरान इसीलिए अपनी ड्रोन ताकत बढ़ा रहा है। अमेरिका ये आरोप लगाता रहा है कि ईरान रूस को यूक्रेन के खिलाफ ड्रोन सप्लाई कर रहा है, और बदले में रूस ईरान को एयर डिफेंस सिस्टम और मिसाइलें दे रहा है। ईरान उन देशों में शुमार है जो इसराइल के अस्तित्व को अरबों की जमीन पर अतिक्रमण मानता है। इसके लिए ईरान इसराइल के खिलाफ हिजबुल्ला, हमास और हूती विद्रोहियों को हर संभव मदद करता है। मदद करते करते ईरान वहां पहुंच गया है जहां इसराइल से युद्ध छिड़ने की नौबत आ गई है। जबकि ईरान की आर्थिक स्थिति देखें तो ईरान इस युद्ध को झेल पाने की स्थिति में नहीं है। लिहाजा ईरान के राष्ट्रपति पहले पैसा जुटा लेना चाहते हैं, ताकि जब युद्ध छिड़े तो मुल्क स्थिर रहे, अर्थव्यवस्था की गाड़ी पटरी से नहीं है।